गन्ने का खेत है हमारा। ये नहर चल रही है और बहुत बिकट गर्मी है, धूप बहुत तेज़ है। और ये हमारा फ्रिज है। ले जरा फ्रिज में बोतल रख दो जरा। ये फ्रिज में रख दो बोतल। फ्रिज में बोतल ले आओ। ठीक है, अब जो ठंडी रहेगी कहते एकदम चिल्ड।